हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू मम्मी किचन। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन मंचाओ सूप, जिसके लिए हम सबसे पहले चिकन स्टॉक रेडी करेंगे। 200 ग्राम बोनलेस चिकन को एक पैन में डालें और उसके बाद उसमें लगभग 1 लीटर पानी डालें। हम यहाँ पर बोनलेस चिकन के साथ बना रहे हैं, आप चाहें तो विथ बोन भी बना सकते हैं। इसके बाद हम इसमें 1 टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट डालकर इसे मिक्स करेंगे। उसके बाद हम इसमें 1/4 टीस्पून काली मिर्च डालेंगे और हाई फ्लेम पर इस तरह से चलाते हुए इसे बॉयल आने देंगे। इसके ऊपर एक झाग सी आ गई है, जिसे हम चम्मच से क्लियर करते जाएंगे। इस तरह से हम सारे झाग को क्लियर करेंगे और 15 से 20 मिनट इसे मीडियम फ्लेम पर बॉयल होने देंगे। 15 से 20 मिनट बॉयल होने के बाद आप देख सकते हैं हमने इस तरह से चिकन को सेपरेट कर लिया है और हमारा स्टॉक रेडी है। हम इसे स्ट्रेन कर लेंगे। बिल्कुल क्लियर चिकन स्टॉक हमारा रेडी है। इसके बाद हम बॉयल्ड चिकन को कांटे की हेल्प से इस तरह से श्रेड कर लेंगे। आप चाहें तो चाकू की हेल्प से इसे छोटे छोटे चंक्स में भी कट कर सकते हैं। कॉर्नफ्लोर का घोल बनाने के लिए 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर को थोड़े से पानी की हेल्प से घोल बनाकर रेडी कर लेंगे। उसके बाद हम सूप में सर्व की जाने वाली चिली विनेगर बनाएंगे, जिसके लिए हम 2 चॉप ग्रीन चिली लेकर उसमें विनेगर डाल देंगे और ढककर 5 से 7 मिनट के लिए छोड़ देंगे। हमारा चिली विनेगर रेडी है। उसके बाद अब हम सूप बनाते हैं। सबसे पहले पॉट लेंगे और उसमें लगभग 1 चम्मच ऑयल डालेंगे और उसे गरम कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें चॉप किया हुआ जिंजर का एक छोटा टुकड़ा, 2 चॉप ग्रीन चिली, 3 से 4 कली लहसुन के चॉप किए हुए डालकर 1 से 2 मिनट इसे सॉटे करेंगे। 1 से 2 मिनट हो जाने के बाद हम इसमें एक छोटा साइज़ का प्याज चॉप किया हुआ और उसे डालकर सॉटे करेंगे। 3 से 4 मिनट सॉटे करें। उसके बाद हम इसमें अपनी सारी वेजिटेबल्स ऐड करेंगे। इसके लिए हम 1/4 बंद गोभी का हिस्सा उसे श्रेड कर लिए हैं। चॉप किया हुआ गाजर, बीन, मशरूम, कॉर्न और शिमला मिर्च डालकर इसे सॉटे करेंगे 3 से 4 मिनट। आप यहाँ पर सब्ज़ी अपने पसंद से डाल सकते हैं। जो सब्ज़ी आपको पसंद है आप वो सब्ज़ी ऐड करें। जो आपके पास अवेलेबल है वो आप इसमें डाल सकते हैं। सूप को सीज़न करेंगे नमक, ब्लैक पेपर, वाइट पेपर और थोड़ी सी शक्कर के साथ। उसके बाद हम उसमें चिकन स्टॉक जो हमने बनाया था वो डाल देंगे और उसे मिक्स करेंगे और उसमें बॉयल आने देंगे। जब इसमें बॉयल आने लगेगा तो फिर हम इसमें डालेंगे अपनी सारी सॉसेस को। इसके लिए हम इसमें डालेंगे पहले 1 टीस्पून सोया सॉस, 2 से 3 टीस्पून चिली सॉस और टोमेटो केचप हम इसमें 3 से 4 टीस्पून डालेंगे और उसके बाद इसे मिक्स करेंगे। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे बॉयल और श्रेड किया हुआ जो चिकन था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, बॉयल आने देंगे। आप देख सकते हैं हमारे सूप का कलर कितना अच्छा हो गया है, कितना अच्छा है और सूप लगभग रेडी है। उसके बाद हम इसमें कॉर्नफ्लोर का घोल डालेंगे। धीरे धीरे चम्मच से चलाते हुए डालना है ताकि इसमें कोई भी लम्प्स ना पड़े। और उसके बाद हम इसमें एक फेंटा हुआ अंडा डालेंगे और 10 सेकंड वेट करेंगे। उसके बाद हम इसे चम्मच से चलाएंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से चंक्स हमें मिलेंगे। ये सूप में बहुत अच्छा लगता है, आप चाहें तो डालें। ये स्टेप बिल्कुल ऑप्शनल है। और इस तरह से हमारा चिकन मंचाओ सूप बिल्कुल रेडी है। आप इसमें चिली विनेगर और फ्राई किए हुए नूडल्स के साथ इसे सर्व करें। अगर ये आपकी रेसिपी पसंद आई तो इसे ज़रूर शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। थैंक यू।